मैं सिक्का लहा के फुल पान मिसरी इलाचियां मंगेसा इत्र गुलाबा थी मल मल दवेसा। शेर समझ आ रहे समझ कौन सुभान अल्लाह या रसूल अल्लाह एक बारी लगे तू साड़ी जाते तारियां करे मैं सिक्का लहा के फुल पान मिसली इलाचियां मंगेसा इत्र गुलाबा थी मल मल दवेसा सोना कंगी करेसा मेहंदी लवेसा कोल बहेसा बंडड़ा बना के ते किसी ने पूछया फरीदा जो आ गया ते फिर तेरा की आ फरमाते ने शिमले दियां सोटियां शिमले दियां सोटियां ते जयपुर ते चीरे नख लाल नीलम ते बुखरा च हीरे आका उंज ते गरीबा पर दिल ते अमीर या रसूल अल्लाह उंज ते गरीबा पर दिल ते अमीर। अल्लामा साहब अब देख लिया जे इस जुमले ते ना बोले ते फिर हुजूर दे आशिक नहीं ओए और बैठे ने ख्वाजा गुलाम फरीद फरमांदे ने या रसूल अल्लाह एक कथा दी कुल्ली वेख के ओ लोग कोई ना समझना कि ए गरीब है कहंदे ने उज ते गरीबा पर दिल ते अमीर है। या रसूल अल्लाह जो कुछ देसा में देसा रजा के अल्लाह सुभान अल्लाह जो कुछ डेसा मैं डेसा रजा के एक बारी सोना लंघ गया तेनू वास्ता हुसैन दा एक बारी लंघ गया तू साडी जाते। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं दावत सुखन देता हूँ जनाब सनाखान मुस्तफ़ा इश्क़ रसूल बुलबुल मदीना जनाब अरशद कंजरी शकरी साहिब उनके आने से पहले नारे तकबीर